बट जो टास्क है हमारे वो अभी के लिए यही है। ऐसा नहीं है भाई लोग लेते हैं टीवी ऐसे इतना महंगा भी, क्योंकि मैंने कुछ ख़रीदा था 9600 का। और तुम्हें पता है लड़कियां रिफ़ंड ऐसे मामलों में ना ले तो हो ही नहीं सकता। कोई बात नहीं। गुड मॉर्निंग एवरीवन, शुरू करते हैं नया व्लॉग, नया दिन। बारिश क्यों हो रही है रोज़? तो भाई देखो, ब्रेकफास्ट में तो भाई अंडे ही रहने वाले में से, तो एक्सपेक्ट मत करना कि कुछ अलग मिलेगा। मतलब संडेज को एक्सेप्शन हो सकती है, बट वीकडेज पे तो अंडे मिलेंगे आपको, तो बेयर विद इट। तो भाई बाहर आए थे शॉपिंग करने के लिए, बट वेदर तो वैसा ही हो रहा है, बारिश। बट कोई बात नहीं। एक्चुअली हम बाहर आए हैं क्योंकि मेरी बहन की कोई सैंडल टूट गई थी, मैं अभी रिसेंटली ली थी और वो ब्रांडेड भी थी, तो उसी कंप्लेन करने जा रहे हैं हम, या देखते हैं क्या करेंगे, एक्सचेंज वगैरह जो भी है। बट जो टास्क है हमारे वो अभी के लिए यही है। उसके बाद देखते हैं हम ग्रॉसरी वगैरह भी कर सकते हैं, तो लेट्स सी। भाई ये है फ़िलिप्स का एयर फ्रायर 3000 सीरीज़। मैंने रिसेंटली अभी 2000 सीरीज़ का लिया था, 6.2 लीटर्स का, और 7.2 लीटर्स का यहाँ पे 189.99 सेंट्स का है, मतलब 189 यूरोस 99 सेंट्स। और जो मैंने ख़रीदा था एक्चुअली वो यही था, हाँ यही वाला था, हाँ यही 129.99। ओके, हाँ तो महंगा है भाई, क्योंकि मैंने कुछ ख़रीदा था 9600 का, तो महंगा तो है। पूछा किसी ने? किसी ने नहीं पूछा। ये क्या है, कुकर? आई थिंक कुछ बेकिंग का सामान लग रहा है तो मुझे। कुछ हाँ ये है ना, ओ कोई नहीं। इधर देखते हैं ज़रा एयर फ्रायर का क्या रेट है। फ़िलिप्स वाला तो नहीं दिख रहा है यहाँ पे, और दूसरी कंपनी के हैं। 6 लीटर का इतना रेट है। और ये पॉइंट यहाँ की कंपनी है भाई, तभी ये 5 साल की वारंटी दे रहे हैं, मतलब जो पावर है उसकी कंपनी है पॉइंट, तो तभी इतने का ये कंपटीशन बना रखा है भाई इनने सही। यहाँ पे पूरे किचन का मतलब शेल्फ टाइप भी मिलता है, मतलब इसमें किचन की चीज़ें फिट हो जाती हैं, पूरा ऐसे वाला, पता नहीं कहते हैं बट ऐसा कुछ होता होगा।
कितने का हुआ एक सेक्शन जो भी है, मतलब जो पूरा है एरिया है वो, ये आई थिंक ये सब अलग अलग है, इसका प्राइस अलग है, मतलब डेमोन्स्ट्रेट कर रखा है कैसे लगेगा है। ये है प्रेस का सेक्शन, रेट देख लो आप क्या है। मैं अपनी मम्मी के लिए ये वाली लेके गया था, ये पॉइंट की है और ये इसकी 5 साल की वारंटी है, तो मैंने कहा वारंटी ज़्यादा है तो भाई ले जाते हैं वाली, और पॉइंट ब्रांड की है तो ट्राई करते हैं कैसा रहता है इसका एक्सपीरियंस। ओके, आईफोन के रेट देखते हैं भाई कितने चल रहे हैं अब यहाँ पे। ये है आईफोन 16 128 GB 799 का, और ये प्रो मैक्स सीरीज़ है 1349 यूरोस। नाइस। और दूसरी 128 GB। कमेंट से बताना कि इंडिया में कितना रेट चल रहा है इसका, और कंपैरिजन कर लो कितना रेट का डिफरेंस है। और ये सेक्शन तो मेरा सबसे फेवरेट है भाई। और Ragnarok, ओके सही है। स्पाइडरमैन 2 कितने का है? 69.9, सही है। और बहुत सारे गेम हैं। PS5 स्टैंडर्ड वर्जन है, स्टैंडर्ड फ्लेवर 499 का। बढ़िया है ये, बढ़िया। हाँ, और क्या क्या है? ये मैकेनिकल कीबोर्ड है। कितने का है? 99.9। कौन सी कंपनी है? रेजर का है। अच्छा, यहाँ पर वो कहाँ है? लॉजिटेक का स्टीयरिंग व्हील, सो घर पे है अपने। ये रहा। इसका रेट कितना चल रहा है यहाँ पे? अच्छा, डिस्काउंट पे है अभी। हाँ, वो 34.88। मेरे पे तो सस्ता है, इंडिया में थोड़ा महंगा है वाला। और आई थिंक गियर वाला मिलाकर शायद इंडिया में मिलता है, तो 41.99। हो सकता है। आप बताना कमेंट्स में अगर आपको पता हो उसका रेट कितना है शिफ्टर के साथ। और तो और भी देखते हैं क्या क्या है आगे। मोटर बढ़िया है, कर्व्ड है।
विंड शीट्स भी हैं, इसका प्राइस देख लो 169 यूरोस, 299 और 299.9। डिफरेंस क्या पता नहीं क्या डिफरेंस है। ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं इधर कवर करने के लिए, बट पूरा मैं कवर करने बैठा तो बहुत टाइम लग जाएगा। मैंने कुछ चीज़ें कवर करी हैं इसमें। कमेंट से बताना कि आपको कौन सी चीज़ों का रेट पता करना है, और मैं एक और वीडियो बना दूँगा उसके लिए सेपरेटली। टीवी के रेट भी देख लो भाई, ओहो, कितने इंच है। 1699 ऑलमोस्ट कितना होगा भाई 1 लाख के, क्या बोलूँ। कौन ले रहा है भाई टीवी? ऐसा नहीं भाई, लोग लेते टीवी ऐसे इतना महंगा भी भाई, कौन लेगा इतना महंगा टीवी? हाय हाय, ये भी सस्ता नहीं हो तो। हाँ मैं सोच रहा था महंगा टीवी दिखा नहीं कहीं। हाँ बढ़िया बढ़िया, लग भी रहा है इतने का होगा भाई। ओके अरे महंगा है। तो भाई समराइज़ कर लेते हैं क्या क्या करा हमने अब तक। तो पहले तो हमने मेरी बहन की सैंडल चेंज करवाई थी टॉमी हिलफिगर से, क्योंकि वो एक दिन में टूट गई थी। और तुम्हें पता है लड़कियां रिफ़ंड ऐसे मामलों में ना ले तो हो ही नहीं सकता। तो मेरी बहन गई और रिफ़ंड लेके भी आई। अगर हमारी मामले में होती ये बात तो हम तो कहते भाई ठीक है, हो गया तो हो गया, नए ले लेंगे, हमें नहीं करना इतना दिमाग ख़राब कि जाओ वहाँ पर रिफ़ंड करो, हो गया तो हो गया। इतना काम नहीं करते हम। फिर उसके बाद हमने सोचा कि थोड़ी और शॉपिंग कर लेते हैं, तो हम इधर आ गए इतना केसकुस में। ये थोड़ा दूर था वहाँ से, बट हमारे घर से वैसे पास है। तो यहाँ पर आए हैं हम, इधर पे एक मॉल है इतिस, वहाँ पे हम आए हैं। और पावर में गए थे हम, और वहाँ से हमने एक वैक्यूम क्लीनर खरीदा है। बढ़िया है, पॉइंट कंपनी का ही है, पावर की कंपनी है पॉइंट। तो देखते हैं कैसा रहता है इसका एक्सपीरियंस, कैसा चलता है ये। भाई ऐसे टाइम पे गाड़ी की बहुत याद आती है। One eternity later. तो भाई घर आ गए थे वापस, सारा सामान लेकर, जो कि बहुत मुश्किल था। बिना कार के ये सब लेके आना थोड़ा मुश्किल काम हो जाता है। वैसे हम लाए थे एक वैक्यूम क्लीनर, ये रहा वो, अभी चार्ज हो रहा है। और एक राइस कुकर भी, वो बाहर रखा हुआ है, कल की या परसों की वीडियो में आपको दिख ही जाएगा वो, कोई बात नहीं। और इतना सामान हो गया ना घर में कि यार रखने की जगह नहीं है, तो ये भी एक दिक्कत हो रही है अभी। तो इससे सबको प्रॉब्लम हो रही है और हमें भी हो रही है। तो
हमें जल्द से जल्द एक नया घर ढूंढना पड़ेगा। और मैं सर्च भी कर रहा हूँ कि कोई अच्छी लोकेशन में मिल जाए, जो कि मतलब जिम के पास हो और ग्रोसरी स्टोर के पास हो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, ताकि थोड़ा काम आसान हो जाए। हाँ, तो ये सब चीज़ें भी हैं। और हाँ, थीसिस वगैरह का भी देखना है यार। यूनिवर्सिटी भी चालू होने वाली है, मतलब एक उसका कोर्स है या कुछ है थीसिस से रिलेटेड, उसका कुछ क्लासेस वगैरह हमें अटेंड करनी पड़ेंगी, तो वो भी है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बट कोई बात नहीं, सबको हैंडल करेंगे अच्छे से। और इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं, तो गुड नाइट, सी यू, शब खैर, और सो जाओ यार, नींद भी प्यारी है।